क्या आप जानते हैं कि अगर आप अपनी छींक को रोकेंगे तो आप मर भी सकते हैं? छींक मतलब अच्छा, हाँ जी, ये बिल्कुल सच है। अगर आपको नहीं पता तो भाई कोई बताने के लिए खड़ा है ना। अगर आप अपनी छींक को रोकते तो आप मर भी सकते हैं। उसके पीछे की वजह है कि छींक का प्रेशर इस हद तक ज़्यादा होता है, जब आप इसको रोकते हैं तो आपकी गर्दन की नस या दिमाग की नस फट जाती है, और बहुत सारे केस ऐसे आ भी गए। अब आप ये ना कह के मैंने रोकी मैं मरा नहीं, आप लकी हैं आप नहीं मरे। इसकी मोटी मोटी एग्जाम्पल आपको मैं यही दूंगा, कोई भी प्रेशर वाला नल ले, उसका के पाइप लगाए, प्रेशर वाला नल खोल दें और पाइप को आगे से बंद कर दें, या तो पाइप पीछे से उतर जाएगा या पाइप फट जाएगा। इतना ही प्रेशर एक छींक का होता है। सो आगे से अगर आपको छींक आए, अच की बजाय आज करके लें तो ज़्यादा कंफर्टेबल फील करेंगे।